हाय एवरीवन। आज के वीडियो में मैं आपके लिए एक ऐसी रेसिपी लेकर के आई हूँ जिसे आप एक बार बनाकर यदि रख लेते हैं तो पूरी सर्दी ये रेसिपी चलेगी। साथ में आपके बच्चे हों या परिवार वाले हों या आप खुद हों, आपको सर्दी जुकाम खांसी बिल्कुल छू भी नहीं पाएगी। बहुत ही जल्दी आराम लगता है सर्दी जुकाम खांसी में। और अगर आप इसको पहले से ही बच्चों को या परिवार वालों को खिलाती रहती हैं तो उनको सर्दी जुकाम खांसी होगी ही नहीं। एक प्रकार से ये च्यवनप्राश का भी काम करता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने कुछ गांठें ली हैं अदरक की। तो यहाँ पर मैं आपको दो बातें बता देती हूँ। अगर आप बच्चों के लिए बना रही हैं तो कुछ बातों का ध्यान रखें, मैं आपको बताती जाऊँगी किन किन बातों का। सबसे पहले मैंने यहाँ पर कुछ गांठें अदरक की ली हैं, तो आपको सबसे पहला काम इनको धो लेना है और इनको एक चाकू की या पीलर की मदद से आपको छील लेना है। चाकू की मदद से छीलिए, एकदम पतली पतली जो लेयर ऊपर लगी हुई है ना इसका छिलका, बहुत ही आसानी से उतर जाता है। हाँ, अदरक आपको एकदम फ्रेश लेना है, सूखा अदरक नहीं लेना है, क्योंकि फ्रेश अदरक में जो रस होता है बहुत ज़्यादा होता है। अदरक औषधीय गुणों से भरपूर होता है। अदरक शरीर को गर्म रखता है क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है, इसलिए सर्दियों में स्पेशली अदरक का सेवन करना चाहिए, चाहे वो सब्जी में हो या चटनी में। तो फिलहाल मैं जो रेसिपी बता रही हूँ आप उसको बनाकर रख लीजिए। तो आपको सबसे पहले तो अदरक को इस तरह से छील लेना है। तो अगर आप बच्चों के लिए बना रही हैं तो थोड़ा क्वांटिटी आप कम कर सकती हैं अदरक की, अगर बच्चे आपके ज़्यादा छोटे हैं, क्योंकि अदरक से थोड़ा कड़वापन लगने लगता है। तो मैंने यहाँ पर सभी अदरक को देख सकते हैं गांठों को छील लिया है नॉर्मली। अब आपको यहाँ पर दो तरीके मैं आपको बता रही हूँ। अगर आप बड़ों के लिए बना रही हैं तो आप इस तरह से भी कर सकती हैं। जैसे अदरक के आपको बिल्कुल छोटे छोटे से टुकड़े कट कर लेने हैं, जैसे हम प्याज चॉप करते हैं ना, उस तरीके से आपको इसको छोटे छोटे से बारीक टुकड़े आपको काट लेने हैं। ये देखिए इस तरह से, ज़्यादा बड़े टुकड़े नहीं करना है, बिल्कुल छोटे छोटे ही करना है। एक तो ये मेथड है कि आप अदरक को कट कर सकते हैं, और दूसरा जो तरीका है उसमें आप एक ग्रेटर ले लीजिए, कद्दूकस, और उसमें आपको अदरक को कद्दूकस कर लेना है। ग्रेट करने से क्या होता है कि इसका जितना भी ज़्यादा से ज़्यादा रस है ना, वो इस रेसिपी में आ जाता है, तो ये ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। लेकिन बच्चों के लिए ज़्यादा रस हो जाता है तो उन्हें थोड़ा कड़वा लगने लगता है, इसलिए आप छोटे छोटे टुकड़े भी कर सकते हैं या इस तरीके से भी बना सकते हैं, जैसा भी आपको बेस्ट लगता है। तो ये देखिए इस तरह से हम सारे अदरक को ग्रेट कर लेंगे। तो हमने अदरक को कद्दूकस कर लिया है, आप देख सकते हैं इस तरह से। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस में हमने एक चाय का हत्ता रखा है, आप कोई भी ले सकते हैं, भगोना ले सकते हैं। तो यहाँ पर हम आधा कप ले रहे हैं चीनी, और एक कप हम डालेंगे इसमें पानी। तो आप चीनी थोड़ा ज़्यादा भी कर सकते हैं, अगर बच्चों के लिए बना रही है तो ज़्यादा मीठा कर सकते हैं जी, अपने हिसाब से आप मैनेज कर सकते हैं। तो हम इसको मीडियम फ्लेम पर अच्छे से मेल्ट होने देते हैं, चीनी को मीडियम टू हाई फ्लेम पर। तो आपको 2-3 मिनट तक इसको पकाना है लगातार, ताकि चीनी जो है अच्छे से मेल्ट हो जाए पानी में। तो ये देखिए चीनी जो है अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। अब हमने जो ग्रेट करके अदरक रखा हुआ था उसको हम मिला देंगे, और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब हम गैस को कर देंगे मीडियम, और मीडियम फ्लेम पर इसको हम पकने देंगे। तो इसको हमें खूब अच्छे से पकाना है, जितने अच्छे से ये पक जाएगा उतने अच्छे से अदरक का जो टेक्सचर है वो इस चाशनी में उतर के आएगा। तो इसको हम मीडियम फ्लेम पर पकने देते हैं। तो अभी हम इसको तब तक पकने देंगे जब तक कि इसका जो चाशनी है बिल्कुल हाफ ना हो जाए, यानी कि आधा ना हो जाए। तो अब इस चाशनी को हमने 3-4 मिनट तक करीब पका लिया है, ये अपनी क्वांटिटी में हाफ हो चुकी है। अब इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे एक चुटकी हल्दी। हल्दी औषधि गुणों से भरपूर होती है। हल्दी में भी सर्दी जुकाम खांसी को खत्म करने के गुण पाए जाते हैं। ये एक काम में नहीं, कई कामों में फायदेमंद होती है, कई बीमारियों में। तो हम इसको थोड़ा सा ही मिलाएंगे, ज़्यादा नहीं मिलाना है। और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए ये बहुत अच्छे से मिक्स हो चुकी है, और अब हम इसको बहुत अच्छे से पकने देंगे। अब इसको हमको इतने अच्छे से पकने देना है कि ये अभी जितनी क्वांटिटी में आधी हुई है इससे फिर आधी हो जाए, इससे जो चाशनी है एकदम गाढ़ी हो जाएगी। तो चलिए इसको हम मीडियम टू लो फ्लेम तक पकने देते हैं, 2 से 3 मिनट तक और पकने देंगे, इतनी में ही ये काफ़ी गाढ़ी हो जाएगी। तो इसको आप ज़्यादा है तो बीच बीच में थोड़ा थोड़ा चलाते जाएं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, फाइनली जो हमारी रेसिपी है बन करके तैयार हो चुकी है अदरक चीनी की। तो इसको अगर आप बड़ों के लिए बना रही हैं तो आप चाहे तो इसको थोड़ा सा और पका सकती हैं, ताकि चाशनी और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाए।
लेकिन मैं थोड़ा इस हिसाब से कर रही हूँ क्योंकि मैं अपने बच्चों के लिए बना रही हूँ, तो थोड़ा-सा इसमें रस बचना चाहिए, यानी कि जो चाशनी है वो चम्मच में आनी चाहिए। तो ये देखिए इसको हमने ठंडा कर लिया है। तो अब आपको इसको स्टोर करने के लिए एक कांच की शीशी लेनी है और उसमें इसको भर लेना है। तो यहाँ पर मैं आपको कुछ बात बता दूं कि अगर आप बच्चों को दे रहे हैं तो बच्चे अदरक के जो पीसेस है ना, कद्दूकस किया हुआ अदरक, वो नहीं खाते हैं। अगर आपके बच्चे खा लेते हैं तो अच्छी बात है, अगर नहीं भी खाते हैं तो इसकी जो चाशनी है ना वो आप दे दीजिए। इसको छान करके भी दे सकते हैं, तो बच्चे खुशी खुशी खा भी लेते हैं, उनको बढ़िया मीठा मीठा लगता है, शहद की तरह लगता है, बहुत अच्छा लगता है। अगर बड़े लोग इसको खा रहे हैं तो आप डायरेक्टली सीधे 1 चम्मच उनको ऐसे ही दे दीजिए, और बच्चे खा रहे हैं तो आप बिना अदरक के भी दे सकते हैं। इसको आपको रात को सोने से पहले दीजिए, बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। हाँ, दिन में भी आप दे सकते हैं। बच्चों को आपको आधी से 1 चम्मच देना है और बड़े लोग इसको 1.5 चम्मच तक आसानी से खा सकते हैं। तो आप इसको दिन में 2 बार बच्चों को, बड़ों को खिलाइए। नॉर्मल च्यवनप्राश के रूप में भी आप इसको खिला सकते हैं, बना करके रख लीजिए। इसको आप फ्रिज में रखिए और जब आपको लगता है कि खिलाना है तो आप उसको कुछ देर पहले निकाल लीजिए, या सर्दी का मौसम में तो आप ऐसे ही रखे रहने दे सकते हैं, ख़राब नहीं होता है ये। तो ये बहुत अच्छी रेसिपी है, आप इसको ज़रूर बना करके रखिए, पूरी सर्दी भर इसको बना लीजिए और अपने बच्चों को, फैमिली वालों को खिलाइए, आप भी खाइए। तो इससे आपको सर्दी जुकाम खांसी हो ही नहीं पाएगा। पहले से ही आप खाते रहेंगे तो बिल्कुल नहीं हो पाएगा। तो बहुत टेस्टी लगती है खाने में, ऐसा नहीं है। अगर बच्चे हैं तो थोड़ा कम डालिए अदरक, तो ज़्यादा कड़वा नहीं लगेगा। वैसे बहुत ही अच्छी लगती है, मीठी लगती है। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको वीडियो? वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा।